दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube वीडियो में। अगर आपको जो है फेसबुक पर किसी रील या वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आपको जो है सभी रील्स वीडियोस में आवाज़ जो है नहीं आ रही है या किसी किसी में आती है किसी में नहीं आती है, इस तरीके से अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जो सेटिंग्स है यह ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखने मिल जाएगा ऐप्स का, आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने मिलेगा सी ऑल ऐप्स, क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है आपके सामने सभी ऐप्स देखने मिल जाएंगे जो कि आपके फ़ोन में हैं। तो आपको देखिए यहाँ पर जो फेसबुक है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखने मिलेगा स्टोर एंड कैच, क्लिक करके क्लियर कैच कर देंगे। उसके बाद बैक आएंगे और दोस्तों आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में एक बार चेक कर लेना है प्ले स्टोर ओपन करके। यहाँ पर आप फेसबुक सर्च करके एक बार देख लेंगे, अगर फेसबुक का अपडेट आ रहा होगा तो आप फेसबुक को भी अपडेट कर लेंगे। उसके बाद फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे और रिट्राई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम अभी सोल्व नहीं होती है तो फिर आप क्या करेंगे, इस तरीके से जैसे कि सभी वीडियोस पे या सभी रील्स पे आपको आवाज़ नहीं आती है तो फिर आप जो है फेसबुक को जो है रिपोर्ट्स सेंड करेंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम है। अगर आपको किसी किसी वीडियो में आवाज़ नहीं आती है तो फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा होता है कि जो वीडियो या रील आप देख रहे हैं अगर उसमें जो ऑडियो है अनअवेलेबल होगी या फिर उसमें ऑडियो इशू होगा तो हो जाता है ऐसा कि जो है आपको उसमें आवाज़ ना आए। लेकिन अगर आपको सभी जो आप वीडियो या रील देख रहे हैं उसमें आवाज़ नहीं आती है तो आप जो है इस तरीके से क्लिक करेंगे लाइन पे और नीचे आएंगे इस तरीके से सेटिंग्स और यहाँ पर आपको देखने मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट, क्लिक करेंगे। रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक करके आप यहाँ पर रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है इंक्लूड पे क्लिक करके और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस यहाँ पर देखने मिल जाएंगे, जैसे कि आप सब यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें आपको देखिए यहाँ पर देखने मिलेगा वीडियो, इस तरीके से आप क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अब करना क्या है, इस तरीके से यहाँ पर आप जो है लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से आप जो है लिख देंगे कि फेसबुक पर आवाज़ नहीं आ रही रील्स और वीडियोज़ में। तो यह सब करके आप इसको सेंड कर देंगे, ठीक है। फिर थोड़ा वेट करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।